वर्षा ऋतु पृथ्वी की सबसे प्यारी और खूबसूरत ऋतु मानी जाती है। यह मौसम पृथ्वी को खूबसूरत श्रृंगार प्रदान करती है। धरती पर रहने वाले मनुष्यों से लेकर पेड़ पौधे, नदियां, जीव जंतु, फसलें आदि में एक कभी न खत्म होने वाली खुशी का विकास होता है। इस मौसम में चारों तरफ हरियाली ही हरियाली छाई रहती है। बारिश के दिनों में मोरों का नाचना, चिड़ियों को बादल के साथ उड़ना देख मन हर्ष से आनंदित हो जाता है। बाग बगीचे फल फूल से सज जाते हैं। प्रकृति अपना श्रृंगार के बाहों में सिमटी होती है। ऐसा लगता है जैसे मानो स्वर्ग का आगमन पृथ्वी पर हुआ है। बारिश की पहली बूंद जब शरीर पर पड़ती है तो एक खुशनुमा शांति देती है, जिसकी चाहत मानो वर्षों से हो। ऐसे ही विचारधारा प्रसिद्ध कवियों द्वारा बारिश पर कविता के माध्यम से दिया है, जो वास्तव में बारिश को खूबसूरत लम्हों की याद दिलाती है। उम्मीद है यह कविता आपको पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कविता। मेरे बचपन की बारिश बड़ी हो गई। ऑफिस की खिड़की से जब देखा मैंने मौसम की पहली बरसात को, काले बादल के गरज पे नाचती बूंदों की बारात को, एक बच्चा निकलकर भागा था भीगने बाहर, रोका बड़प्पन ने मेरे पकड़ के उसके हाथ को। बारिश और मेरे बचपन के बीच एक उम्र की दीवार खड़ी हो गई। लगता है मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई। लगता है मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई। वो बूंदें कांच की दीवार पे खटखटा रही थी। मैं उनके संग खेलता था कभी, इसलिए बुला रही थी। पर तब मैं छोटा था और बातें बड़ी थी। तब घर वक्त पे पहुंचने की किसे पड़ी थी। अब बारिश पहले राहत फिर आफत बन जाती है। जो गरज पहले लुभाती थी वही अब डराती है। मैं डरपोक हो गया और बदनाम सावन की झड़ी हो गई। लगता है मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई। लगता है मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई। जिस पानी में छपाके लगाते थे उसमें कीटाणु दिखने लगा। खुद से ज्यादा फिक्र कि लैपटॉप भीगने लगा। स्कूल में दुआ करते कि बरसे बेहिसाब तो छुट्टी हो जाए। अब भीगे तो डरे कि कल कहीं ऑफिस की छुट्टी ना हो जाए। सावन जब चाय पकौड़ों की सोहबत में इत्मीनान से बीतता था, वो दौर वो घड़ी बड़े होते होते कहीं खो गई। लगता है मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई। लगता है मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई।